डॉक्टर साहिल एट वी मेडिका आज हमें बताएंगे कि स्ट्रेस से हमारे दांतों पे कैसे असर पड़ता है। पहला है कि स्ट्रेस की वजह से आपकी हैबिट्स बहुत बदल जाती, तो लोग दांतों का कम ध्यान रखते हैं। दूसरा है कि स्ट्रेस की वजह से आपका खान पान बदलेगा, आप बहुत ज्यादा फ्राइड फूड खाने की कोशिश करोगे, क्रंची फूड खाने की कोशिश करोगे, लाइफस्टाइल खराब हो जाती है, हमारी लाइफस्टाइल खराब होगी। इसी प्रकार से कैफीन का इंटेक बढ़ जाता है। अब कैफीन का इंटेक बढ़ेगा तो वो चाय कॉफी के अलावा बहुत सारी चीजें हैं, आपकी सॉफ्ट ड्रिंक्स हैं जो बहुत एसिडिक होती हैं, जिससे भी दांत खराब होती हैं, इरोजन्स होता है। और आजकल मार्केट में बहुत नए बहुत सस्ते हाई कैफीन इंटेक वाले जो एनर्जी ड्रिंक्स अवेलेबल हैं, वो भी दांतों के लिए और आपके शरीर के लिए बहुत खराब है।